नमस्कार दोस्तों, कैट इंटरनेशनल अबू धाबी यूएई लेकर आया है शानदार रोजगार अवसर। क्लाइंट इंटरव्यू 25 और 26 जून 2026 को दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। कंपनी द्वारा फ्री फूड, आवास, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल इंश्योरेंस और यूएई लेबर लॉ के अनुसार अन्य लाभ प्रदान किए जाएंगे। अब बात करते हैं उपलब्ध पदों और सैलरी की। ड्राइवर कैटेगरी लाइट व्हीकल ड्राइवर 2200 AED प्लस फूड, हेवी बस ड्राइवर 2950 AED प्लस फूड, HIA ट्रक ड्राइवर 3500 AED plus food, heavy vehicle driver, flatbed 3500 AED plus food, heavy vehicle driver, truck 3500 AED plus food, heavy vehicle driver, trailer 3500 AED plus food। ड्राइवर पदों के लिए यूएई लाइसेंस आवश्यक है। हेवी और बस ड्राइवर के लिए लाइसेंस कम से कम 5 वर्ष पुराना तथा लाइट व्हीकल ड्राइवर के लिए 3 वर्ष पुराना होना चाहिए। ऑन ऑपरेटर कैटेगरी मोबाइल क्रेन ऑन ऑपरेटर 3500 से 4000 AED प्लस फूड, शॉवल ऑन ऑपरेटर 2500 AED प्लस फूड, जेसीबी ऑपरेटर 50 से 3000 AED प्लस फूड, बॉबकैट ऑपरेटर 3000 AED प्लस फूड, साइड बूम ऑपरेटर 3500 AED प्लस फूड, फोर्कलिफ्ट ऑपरेटर 3000 से 3500 AED प्लस फूड, ग्रेडर ऑपरेटर 3500 AED प्लस फूड। ऑन ऑपरेटर पदों के लिए यूएई या जीसीसी लाइसेंस आवश्यक है और यूएई लाइसेंस धारकों को प्राथमिकता दी जाएगी। टेक्निकल कैटेगरी ऑटो इलेक्ट्रिशियन 2500 AED प्लस फूड, असिस्टेंट ऑटो इलेक्ट्रिशियन 2000 AED plus food, Onto mechanic 2500 AED plus food, Onto mechanic heavy vehicle 3000 AED plus food, Onto mechanic heavy equipment 3000 AED plus food, car AC technician 3000 AED plus food, industrial electrician 3500 AED plus food, industrial power electrician 3000 AED plus food, tireman 1500 AED plus food। टेक्निकल उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम 5 वर्ष का गल्फ अनुभव आवश्यक है। यदि आप यूएई में बेहतर करियर और आकर्षक सैलरी की तलाश में हैं, तो इस सुनहरे अवसर को बिल्कुल न छोड़ें। इंटरव्यू की तारीख याद रखें 25 और 26 जून 2026 दिल्ली। अधिक जानकारी के लिए पोस्टर में दिए गए QR कोड को स्कैन करें या संपर्क करें 9999838100 8920319647। फैसल इंटरनेशनल, न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी, न्यू दिल्ली। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और गल्फ में शानदार नौकरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।